अगस्त के आखिरी हफ्ते में पहला मासूम जहरीले कफ सिरप का शिकार हुआ, लेकिन अक्टूबर महीने में भी उसी सिरप से मौतें होती रहीं। मौतें होती ही नहीं रहीं बल्कि बढ़ती गईं। सवाल बहुत गंभीर है। हम समय रहते अगर चेते नहीं, और हम क्यों नहीं चेते, यह भी एक अहम सवाल है। हम तभी क्यों जागे जब कई बच्चे दवा के नाम पर इस जहर का शिकार हो गए। मध्य प्रदेश में ड्रग कंट्रोलर को हटा दिया गया है, लेकिन रुकिए, हटाने का यह मतलब नहीं है कि उसकी नौकरी चली गई, बस उसका ट्रांसफर कर दिया गया है। जरा सोचिए, क्या यह भी कोई सजा हुई? बहरहाल, जिन भी राज्यों में मासूमों की जान गई है, वहां की सरकारें और पूरे सिस्टम से यही प्रार्थना है कि इंतजाम ऐसे हों कि अब एक भी अनहोनी ना हो, साथ ही जो दोषी हैं उन्हें उनके किए की सजा भी मिले। टेस्ट किया, उसमें एक रिपोर्ट आई कि उसकी किडनी फेलियर हुआ है। ये चीख पुकार उस माँ की है जिसने अपने कलेजे के टुकड़े को खो दिया। ये गुस्सा उस माँ का है जिसके घर का चिराग बुझ गया। मध्य प्रदेश में ऐसे 15 से ज्यादा घर हैं जहां मातम पसरा है, हताशा है, उदासी है। सिस्टम की लापरवाही से जहरीला कफ सिरप पीने से नौनिहालों की मौत है। छिंदवाड़ा में जहरीले कफ सिरप से बच्चों की मौत के मामले में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने सख्त कार्रवाई की है। प्रदेश के ड्रग कंट्रोलर को हटाया गया है। दिनेश श्रीवास्तव को कंट्रोलर बनाया गया है। मध्य प्रदेश, राजस्थान में 16 बच्चों की मौत पर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने एक्शन लिया और आयोग ने मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश सरकारों से इसकी रिपोर्ट मांगी है। तमिलनाडु सरकार की 26 पन्नों की रिपोर्ट में खुलासा हुआ कि कांचीपुरम स्थित श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स की कफ सिरप कोल्ड ड्रिप में 350 से ज्यादा गंभीर उल्लंघन पाए गए हैं। जहरीले कफ सिरप से हुई मौतों के बाद मध्य प्रदेश और राजस्थान के साथ दिल्ली में भी कफ सिरप पर बैन लगा दिया गया। इसके साथ ही यूपी, पंजाब और केरल में भी कफ सिरप पर पाबंदी लगाई गई है। बच्चों की मौत के बाद योगी सरकार एक्शन में आ गई है और शहर शहर जांच अभियान शुरू हो गया है। देखिए कैसे एक एक स्टॉक को खंगाला जा रहा है। यूपी के भदोही में मेडिकल स्टोर्स पर छापेमारी की गई। जहां कहीं संदिग्ध सिरप मिले, उन्हें जब्त कर उनका सैंपल लिया जा रहा है। ये देखिए, ये टीम जो है ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट की जो टीम है वो मेडिकल स्टोर पे पहुंच चुकी है और यहाँ पर उत्तर प्रदेश में जो सिरप है उनको बैन कर दिया गया है क्योंकि इसमें खराबी आ रही थी। कफ सिरप से सबसे ज्यादा मौतें मध्य प्रदेश में ही हुई हैं। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने भरोसा दिया कि कार्रवाई की गई है और आगे भी एक्शन जारी रहेगा। एमपी सरकार ने जांच के लिए एसआईटी का गठन किया है। जो संबंधित पक्ष है जिनकी लापरवाही पाई जाएगी, हमारी सरकार संवेदनशील सरकार है, ऐसी किसी लापरवाही को बर्दाश्त नहीं करेगी। जांच रिपोर्ट कुछ हो, जांच में दोषी कोई भी पाया जाए, लेकिन मासूम बच्चों की मौत बेहद शर्मनाक है। जो कफ सिरप सेहत ठीक करने वाली थी, उससे मासूमों की मौत सिस्टम के मुंह पर तमाचा है। ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया। और इसके बाद कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं पूरे सिस्टम को लेकर। सवाल पहला तो यही है कि क्या बिना जांच के ये सिरप बेचा जा रहा था, बिना जांच के बिक रहा था? क्या सरकारी अस्पतालों में इसका क्वालिटी चेक नहीं हुआ, कोई टेस्ट नहीं किया गया और यह सिरप सीधा मार्केट में आ गया? क्या ड्रग्स क्वालिटी कंट्रोलर ने दवा की जांच ही नहीं की? और क्या सिरप से मौत पर सिस्टम से एक बहुत गंभीर लापरवाही हुई है? या इसके पीछे वो पैसे वाला खेल चल रहा था कि हमारी दवाइयां पास करो और फिर हम कोई जांच नहीं करेंगे, जैसे चाहे वैसे बेचो? और पिछले 3 दिन में क्या क्या हुआ, जरा ये भी समझ लेते हैं। पिछले 3 दिन में क्या क्या एक्शन के नाम पर अब तक किया गया है, इसको भी जरा समझते हैं। 4 अक्टूबर को डॉक्टर प्रवीण सोनी के खिलाफ एफआईआर दर्ज होती है। 5 अक्टूबर को रात में 1:30 बजे प्रवीण सोनी को गिरफ्तार कर लिया जाता है। 6 अक्टूबर को मध्य प्रदेश के ड्रग कंट्रोलर को हटाया जाता है और 6 अक्टूबर को ही सरकार ने एसआईटी का गठन भी कर दिया। ये 4, 5 और 6 अक्टूबर को हुआ है, यानी एक एसआईटी का गठन कर दिया गया, एक डॉक्टर के खिलाफ एफआईआर हो गई और ड्रग कंट्रोलर को हटा दिया गया। लेकिन हटाने का मतलब यह नहीं कि कोई बहुत सख्त कार्रवाई हो गई है। सवाल यह है कि मध्य प्रदेश के ड्रग कंट्रोलर का काम क्या था? अगर आप
दवाइयों को कंट्रोल ही नहीं कर रहे हैं, उनका चेक नहीं कर रहे हैं, उनको जांच परख नहीं रहे हैं और सीधा मार्केट में जहर उतार दे रहे हैं दवा के नाम पर, तो फिर जिम्मेदारी आखिर किसकी मानी जाएगी? सवाल यह है कि कौन गुनहगार है। कोल्ड रेफ कफ सिरप पर अब कार्रवाई क्या हो रही है? उत्तर प्रदेश में इसे बैन कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश की सरकार ने निर्णय लिया है। इसके साथ साथ तमिलनाडु में भी प्रतिबंधित कर दिया गया है इस कफ सिरप को। जाहिर है बच्चों की जान गई है, जहरीला अवयव इसके अंदर मिला है। तो इसके बाद मध्य प्रदेश में भी इस सिरप को बैन कर दिया गया है। लेकिन क्या सिर्फ एक दवाई ऐसी है जो बिना क्वालिटी चेक के बिक रही है? केसेंस फार्मा जो इस सिरप को बनाने वाली कंपनी है, उसकी बाकी दवाओं पर भी रोक लगा दी गई है। ये बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं। 20 बच्चों की मौत और इसके बाद एक्शन क्या हुआ? दवाओं पर रोक लगा दी गई और दवाओं पर रोक के बाद अलग अलग जगहों पर यह सिरप प्रतिबंधित कर दिया गया है। सवाल यह है कि केसेंस फार्मा की बाकी दवाइयां क्या बाकी प्रदेशों में चलती रहेंगी और क्या वाकई क्वालिटी चेक हो रहा है या फिर यह सिरप कैसे जहरीला हुआ, इस बात की जांच हो रही है या नहीं हो रही है? एसआईटी बना दी गई है और दावा किया जा रहा है कि इस एसआईटी के गठन के बाद दोषियों को सजा मिलेगी। लेकिन क्या सिर्फ वो डॉक्टर जिसने पर्ची पर दवाई लिख दी, क्या वो दोषी मान लिया गया है या फिर इसके अलावा जो दवाई बनाने वाले हैं, जो दवाई को मार्केट में उतारने वाले हैं, उन पर भी कार्रवाई होगी? और आइए अब आपको यह भी बताते हैं कि कफ सिरप को लेकर क्या क्या निर्देश आए हैं। इन निर्देशों को आप गौर से समझिए और जानिए। बच्चों को कफ सिरप बिना डॉक्टर की सलाह के बिल्कुल ना दें। ऐसा नहीं कि मेडिकल में गए आप और खरीद कर दुकान से ले आए। बच्चों की ज्यादातर खांसी जो है वो कुछ समय के बाद खुद ही ठीक हो जाती है, ऐसा डॉक्टर बताते हैं। दवा खरीदने से पहले उस दवाई का बैच नंबर जरूर देखें और एक्सपायरी भी चेक जरूर करें। कोई पुरानी दवाई बच्चे को ना पिलाएं। उल्टी और चक्कर अगर दवाई खिलाने के बाद, दवाई पिलाने के बाद बच्चे को आए तो इसके बाद तत्काल डॉक्टर को जरूर दिखाएं, ना कि घर पर ही बच्चे का इलाज कर लें। अमूमन होता यह है कि हल्की खांसी हुई या कोई दिक्कत हुई तो तुरंत कफ सिरप बाजार से ले आते हैं और उसको तुरंत पिलाने लगते हैं। अमूमन माता पिता ये करते हैं। लेकिन खांसी अगर है तो तुरंत कफ सिरप की तरफ ना दौड़ें या जो भी कफ सिरप आप पिलाएं वो बिना डॉक्टर की सलाह के ना पिलाएं। और मौत का एक जो सिरप है, इसके कितने गुनहगार हैं? सवाल यह है कि बच्चों पर इसका ज्यादा असर क्यों, यह भी हम आपको बताएंगे। DEG एक सस्ता इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट है जो इसमें प्रयुक्त होता है, इसमें शामिल होता है।